ओह नो, मेरी सब्जियां सब बर्बाद कर दिया। कंपाउंड बनाना पड़ेगा। हा हा, मजा आ गया, कंपाउंड तोड़ के सब्जी खाई। वो जाल तोड़ना बहुत आसान था। ये क्या लगाया है? ये कुछ अलग है। इसको हाथ मत लगाओ, बिजली का झटका लगता है। मैं तो भाग आया। ये है सोलर फेंसिंग। इसकी वजह से बिजली का हल्का झटका लगता है और सारे जानवर डरकर भाग जाते हैं। आपकी फल फूल सब्जी बचाने का आसान तरीका है सोलर फेंसिंग। और जानकारी के लिए कॉल करें 9834965227।